अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो जैसे मैंने आपको फर्स्ट पार्ट में बताया था कि पालक मूंग स्प्राउट डोसा कैसे बनाते हैं, तो अब मैं बता रही हूँ आपको उसको किसके साथ लेना चाहिए। तो आप इसे कोकोनट चटनी और टमाटो सॉस या फिर किसी भी सब्ज़ी के साथ जो आपके पास इजीली अवेलेबल है आप उसके साथ ले सकते हैं। मैंने इसे ब्रेकफास्ट में नहीं, मैंने इसे लंच में लिया था, इसीलिए मैंने स्प्राउट, ब्राउन चना, कोकोनट चटनी, टोमेटो सॉस और 1 ग्लास ऑफ छाछ के साथ लिया था। ब्राउन चना और छाछ की रेसिपी मैं जल्दी ही अपलोड करूंगी। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। डू सब्सक्राइब माय चैनल कुकिंग विद तब्बू। अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।